जरा सोचिए, अगर बारिश की हर बूंद के साथ आसमान से पानी नहीं बल्कि मछलियां गिरने लगें तो ये नज़ारा कितना हैरान करने वाला होगा। लेकिन ये कोई कहानी नहीं है, क्योंकि भारत के केरल राज्य में ये अजीब घटना सच में दर्ज की जा चुकी है। साल 2008 में कई गांवों में बारिश के बाद जमीन पर सैकड़ों जिंदा मछलियां मिली। वैज्ञानिकों के अनुसार समुद्र या नदी के ऊपर बनने वाला एक शक्तिशाली वाटर स्पाउट मछलियों को आसमान तक खींच लेता है और फिर उन्हें कई किलोमीटर दूर बारिश के साथ गिरा देता है। प्रकृति के ऐसे रहस्य हमें याद दिलाते हैं कि इंसान आज भी इस दुनिया के हर सच को पूरी तरह नहीं समझ पाया है।